सोचा था आज बाइक निकालूंगा बट What is up people, welcome back to the channel and I hope you are doing absolutely fine. And क्या कॉपी करी है मुंबई करने की? अभी बाइक निकालने का प्लान था बट बारिश को देखते हुए बाइक तो अभी नहीं निकाल सकते। सो जा रहे हैं अभी हम लोग सुपर राइडर स्टोर, एक दो चीज़ें उठानी है वहाँ से एंड उसके बाद एक दो और छोटे मोटे काम है। सो निकलते हैं काम पे एंड उससे पहले सेफ्टी फर्स्ट। Inches later. सो सुपर राइडर्स तो आ चुके हैं, सामान भी सारा ले लिया है बट मैं कुछ शूट नहीं कर पाया क्योंकि अभी यहाँ पे दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं। अब देख सकते हो यहाँ पे एक थ्रेड बंधी हुई है। तो इस थ्रेड की वजह से अभी दुकान के अंदर जाना अलाउड नहीं है एंड सही भी है, थोड़ा सेफ्टी प्रिकॉशंस लेने ज़रूरी हैं अगर आप ऐसे शॉप रन कर रहे हो तो। तो अभी तो मेरा पोपट होने वाला था, कार स्टार्ट ही नहीं हो रही थी बिल्कुल एंड इसकी बैटरी थोड़ी सी वीक है। ये सामान ले लिया है मैंने बट ये सामान मेरे लिए नहीं है, मुझे किसी को देना है ये सामान। सो शाम को जब निकलूँगा तो मोस्ट प्रॉब्ली ये सामान दे दूँगा। सो बारिश भी अब थोड़ी सी तेज़ हो रही है एंड टाइम हो रहा है अप्रॉक्सीमेटली 1:10। तो थोड़ी देर में घर निकलते हैं, बस एक दो छोटे से काम और निपटाने हैं। A few inches later. So I think मैंने अभी शायद से एक रेड लाइट जंप की है, शायद, मुझे पता नहीं है क्योंकि वो स्टक थी, कोई भी टाइमर नहीं चल रहा था। अगर आप लखनऊ से इस ब्लॉग को देख रहे हो तो मेक श्योर मुझे बताओ कि पॉलीटेक्निक पे जो लाइट्स लगी है वो एक्चुअली में काम कर भी रही है कि नहीं इस टाइम पे, क्योंकि मुझे तो लग रहा है वो काम नहीं कर रही थी। तो ठीक है, देखते हैं, अगर चालान आया तो पता चल ही जाएगा। सो बारिश की खुशखबरी के साथ मुझे भी अभी एक खुशखबरी वाला मैसेज आया कि मेरा एक नाइकी का शू आना था मिंत्रा से, वो आउट फॉर डिलीवरी है। सो देखते हैं, अगर आ जाता है टाइम से तो आप लोग को दिखाऊंगा एंड आने वाले टाइम में एक दो चीज़ें और आने वाली हैं एंड इंटरेस्टिंग होंगी। सो वो भी दिखाऊंगा आप लोग को बट अभी के लिए तो जल्दी से घर पहुंचते हैं एंड एक राइड भी प्लान है कुछ लोगों के साथ में बट क्या यार ये बार बार नीचे आ रहा है। राइड भी प्लान है कुछ लोगों के साथ में बट वो कब सक्सेसफुल हो पाएगी उसका अभी पता नहीं है। थोड़ी सी लंबी राइड है, आई मीन एक दिन में, मतलब वो ऐसा है कि उसमें पूरा 12 घंटा निकल जाएगा, 6 घंटे से ज़्यादा ही लग जाएंगे आने जाने में उसमें। सो देखते हैं, जब भी जैसा भी प्लान होगा आप लोगों को पता चल ही जाएगा। बट अभी कैमरा नीचे रख देते हैं। ऑलराइट, सो घर पहुंच चुके हैं बट बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है, सो कैमरा अभी बंद करना पड़ेगा एंड जो भी सामान लिया है वो आराम से चेंज कर लेता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ आप लोग को क्या क्या सामान लिया है। बहुत ऐसा कुछ खास नहीं है बट पहले चेंज करते हैं फिर मिलते हैं। ऑलराइट, सो चेंज हो गया है एंड अब आप लोग को दिखा देता हूँ मैंने ख़रीदा क्या क्या। सो सबसे पहले ये एक बालकलावा ख़रीदा था, ये तो मेरे लिए एक मेरा बालकलावा कहीं खो गया एंड एक काफ़ी ज़्यादा पुराना हो गया एंड थोड़े से उसके थ्रेड्स निकल रहे थे, तो मैंने अपने लिए बस एक बालकलावा लिया है एंड उसके अलावा ली है एक ये की चेन एंड ये वॉन्डरलस्ट का हैंगिंग वाला परफ्यूम। सो मेरे नाइकी के शूज़ का तो अभी कुछ अता पता नहीं है कब आने वाले हैं एंड मैंने ट्राई भी किया कॉल करने का बट हो नहीं पाया कुछ। मुझे तो भीगने में बहुत मज़ा आता है बट क्या करें, घर में थोड़े से फैमिली मेम्बर्स भी होते हैं, उनकी कहना भी सुनना पड़ता है, वरना किसी ने कहा है कि लाइफ हैपनिंग होती नहीं है, लाइफ को हैपनिंग बनाना पड़ता है। so, बनाएंगे धीरे धीरे अपनी लाइफ भी हैपनिंग बनाएंगे एंड थोड़ा थोड़ा और इंटरेस्टिंग टॉपिक मिलना स्टार्ट हो जाएंगे बट आई थिंक आज के लिए इतना ही रखते हैं।
So if you guys enjoyed this vlog for whatsoever reason, don't forget to give this video a like and smash that subscribe button. अगर आप इस channel पे नए हो, do leave your comment down in the comment section below. Till then, this is Devis Singh from Indian Asphalt. See you in next vlog. Take care. Bye bye.